मुझे खांसी हो रही है। मुझे खांसी हो रही है। मुझे को इंग्लिश में आई बोलते हैं और खांसी को इंग्लिश में कफ बोलते हैं। तो मुझे खांसी हो रही है, इस वाक्य को हम लोग इंग्लिश में ऐसे बोलेंगे, आई एम कफिंग। ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियोस को लाइक और शेयर कर देना।